الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوة إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم دو چار روز پہلے ایک مضمون بیان کیا گیا تھا اور اس کے شروع میں حدیث شریف پڑھی گئی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں انما بعث لأتمم مکارم الاخلاق، اللہ نے مجھ کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ میں مکارم اخلاق کی تکمیل کروں۔ اور یہ مکارم اخلاق جس کو مستقل علماء نے تصنیف کیا، اس سلسلے میں کتابیں لکھی ہیں، یہ مکارم اخلاق ایک سچے پکے مسلمان کی زندگی میں ہونا چاہیے، اس کے بغیر اس کا ایمان اور اسلام کامل نہیں ہوتا۔ قرآن کی تعلیم ہے ادخلوا فی السلم کافا، اسلام کے اندر پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ لہذا مکارم اخلاق کا تعلق معاشرت اور معاملات سے ہے، اسی سلسلے کی ایک کڑی مہمان نوازی ہے۔ جو آیت تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اگرچہ کہ خود مخمصے کی حالت میں پریشانی کے عالم میں ہوں، یعنی کھانے پینے کے معاملات میں اپنے مہمانوں کو، دوسروں کو اپنے اوپر اپنے ذات پر ترجیح دیتے ہیں۔ چنانچہ کوئی بندہ مومن ہمارے پاس آوے یا ہم اسے اللہ کے لیے تعلق رکھتے ہوں تو چاہیے کہ ہم اس کا اظہار بھی کر دیں۔ جیسے بعض مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مخصوص صحابہ سے فرمایا تھا انی احبک فی اللہ، کہ میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں۔ یہ جملہ بھی خاص ہے، فی اللہ یعنی اللہ کے لیے، اور جو شخص اللہ کے لیے کسی سے محبت کرتا ہے، اللہ ہی کے لیے کسی سے دشمنی کرتا ہے، کسی کو دیتا ہے کچھ تو اللہ کے لیے، اور پہلے دیتا تھا بند کر دیا تو اللہ کے لیے، تو فقد استکمل الایمان، اس کا ایمان کامل ہو گیا۔ ایمان کامل کے نشانیں بیان کیے گئے ہیں چار، تو اسے اظہار کر دے کہ میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ جس مسجد میں یا جس نماز پڑھتا وہاں عرب سے جماعت آئی ہوئی تھی، اور پتا چلا کہ کچھ احباب اس میں مدینہ منورہ کے بھی ہیں، تو دل میں داعیہ پیدا ہوا کہ ان سے سلام مصافحہ کریں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مبارک سے آئے ہوئے ہیں، ٹوٹی پھوٹی کچھ عربی آتی ہے۔ میں نے سلام کے بعد کہا انا احبک فی اللہ، کہ میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں۔ بہت خوش ہو گئے وہ۔ اس کے جواب میں انہوں نے کہا حبنا بحبک ایانا جمعنا فی الجنہ، یعنی ہمارا آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنا، اس کو ذریعہ بنا کر اللہ تعالیٰ ہم کو جنت میں اکٹھا کرے، جنت میں ساتھ رکھے۔ تو مہمان نوازی قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں اس کا بہت کثرت سے ذکر آیا ہے۔ جو حدیث شروع میں پڑھی گئی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان کا اکرام کرے۔ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس کو اپنے مہمان کا اکرام کرنا چاہیے۔ آج کل ایک ماحول بن گیا، روٹین بن گئی کہ آپ میرے گھر کھانا کھا لیں، یا میں نے اس کے گھر کھانا کھا لیا تھا تو وہ میرے گھر کھائے گا، تو یہ مہمان نوازی نہیں ہے۔ یہ
ठीक है, खाने खिलाने का सवाब मिल जाएगा, लेकिन एक रस्म है मेहमान नवाजी का, ताल्लुक ये है कि एक ईमान वाला दूसरे ईमान वाले से अल्लाह के लिए मोहब्बत करे, उसका इकराम करे, उसको इज्जत और एहतराम से अपने घर रखे, और अगर वो आए तो उसके लिए तीब खातिर और खुश दिली के साथ उसका इस्तकबाल करे, बोझ समझ कर नहीं। और मज़हब इतना कामिल है हमारा कि उसमें मेज़बान को भी तालीम दी गई है और मेहमान को भी आदाब सिखाए गए हैं। चुनाचे वदीस जो पढ़ी गई उसमें लिखा है ना कि जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाता उसको अपने मेहमान के इकराम करना चाहिए, लेकिन उसके आगे ये भी है जायज़तुहु यौमुन व लैला, कि उसका जायज़ा यानी बाज़ाब्ता तौर पर उसके खाने पीने का इंतज़ाम करना, पुरतकल्लुफ़ और स्पेशल डिशेज वगैरह बनाकर उसको खिलाना, ये उसके एक दिन और एक रात का ख्याल है 24 घंटे का। अब उसके बाद अगर वो रहता है तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन तक, और उसके बाद फिर अगर मेज़बान मेहमान के रुकने पर उस पर खर्च कर रहा है तो 3 दिन से ज़्यादा जो खर्च करेगा उस पर उसको सदक़े का सवाब मिलेगा। बेचारे बाज़ मेहमान ऐसे होते हैं कि उनको आदाब याद नहीं होते मेहमानी और मेज़बानी के, और कहीं जाते हैं तो बस वो ठिया मार कर बैठ जाते हैं। वो गरीब बेचारा, एक तो कारोबार का खलल, फिर उसके ऊपर खाने पीने का खर्च वगैरह। चुनाचे एक पीर साहब के बारे में आता है कि वो किसी के पास मेहमान बनकर गए, 3 दिन तक तो उसने माशाल्लाह खूब मेहमान नवाजी की, लेकिन 3 दिन के बाद वो समझा कि शायद हजरत तशरीफ ले जाएंगे, लेकिन वो जाने का नाम ही नहीं लेते। उसने पूछा, हजरत आज रवानगी है क्या मकाम है, जाएंगे क्या रहेंगे? बेचारा रोज उठकर पूछता, हजरत फरमाते कि नहीं आज मेरा क़याम है, आज मकाम है, आज मैं रुक रहा हूँ। वो बेचारा मेहमान नवाजी करते करते तंग आ गया। एक दिन फिर पूछा कि हजरत आज रवानगी है क्या क़याम है? कहा कि क़याम है। तो उसने कहा ठीक है, फिर मेरी रवानगी है, मैं कुछ करता हूँ, मैं चला जा रहा हूँ यहाँ से। तो ऐसा नहीं है, मेहमान नवाजी के भी आदाब हैं और मेज़बानी के भी। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अव्वलु मन ज़य्यफ़ अज़्ज़ैफ़ इब्राहीम, सबसे पहले जिन्होंने मेहमान नवाजी को शुरू फरमाया, मेहमान नवाजी के मौजिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। बल्कि एक रिवायत में भी आता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह इसीलिए कहा गया कि उनमें 3 बातें ख़ास तौर पर थी। कुरान में भी वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, कि अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया, तो क्यों बनाया? 3 सिफ़तें उसमें ख़ास तौर पर थी, उनके अंदर ये बातें बदल जाता पाई जाती थी। पहली सिफत ये कि वह मेहमान के बगैर खाना नहीं खाते थे, जितने भी भूख लगे पहले कहीं से एक आध मेहमान को ढूंढ ढांड कर लाते और अपने साथ खाने में शरीक करते। एक मरतबा का ऐसा मामला हुआ कि एक बूढ़ा 70-80 साल का मिला, उसको लाकर अपने साथ दस्तरखान पर बिठाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू की, शुरू फरमाया, क्योंकि ये अल्लाह का नाम लेना खाने के पहले सुन्नत है और ये दीगर मजाहब की तालीम भी। हदीस में सम बिल्ला कुल बे यमीन मिम्मा ये लीक, कि अल्लाह का नाम लो, दाहने हाथ से खाओ और अपने सामने से खाओ। चुनाचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू फरमा दिया, लेकिन वो शख्स अल्लाह का नाम ही नहीं लेता था। पूछा गया, भाई तो अल्लाह का नाम क्यों नहीं लेता? उसने कहा कि मैं तो तुम्हारे खुदा को पहचानता भी नहीं, जानता भी नहीं, कौन खुदा? वो मजूसी था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दिल में इरादा किया कि अब आइंदा इसको खाने के लिए न बुलाऊंगा। चुनाचे वो शख्स चला तो गया, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि इब्राहिम इस बूढ़े को 70-80 साल से हमको न मानते हुए खिला रहे हैं और आप एक वक्त भी बर्दाश्त नहीं कर सके। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली सिफत ये थी कि वो मेहमान नवाजी करते थे, मेहमानों को खाना खिलाते। दूसरा ये कि आने जाने वालों को कसरत से सलाम करते। खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है अफशु सलाम बैनकुम, कि तुम सलाम को खूब रिवाज दो आपस के अंदर। और तीसरा ये कि जब लोग रात को सो जाते थे
तो वो उसका रात में उठकर तहज्जुद पढ़ते थे। हमारी मज़हब में हमारे भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको इसकी तालीम दी, वन्ना सुन्याम, यानी जब रात में लोग सोए हुए हों उसको रख कर अल्लाह के सामने कुछ इबादत कीजिए। तो मेज़बान को चाहिए कि मेहमान की खिदमत जितना हो सकता है करे और अपने शायन शान समझ कर उसको अपने शान के खिलाफ न समझे, बोझ न समझे, बल्कि खुद करे, क्योंकि उसका अजर अलग से मिलेगा और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। चुनाचे नजाशी का जब वफद आया था तो खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और आपने उनकी खिदमत में खाना पेश फरमाया था। साहबा ने अर्ज भी किया कि या रसूलल्लाह हम हैं? आपने फरमाया कि नहीं। नजाशी ने हमारे असहाब का इकराम किया था, उसके बदले में हम उनके साथियों का इकराम कर रहे हैं। आज अगर मेहमान के लिए खाना लाना हो तो लोग चाहते हैं कोई नौकर लेकर आए या किसी के ज़रिए से। फिर इसी तरह साहबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन खाने पर लोगों को इकट्ठा करते। इकट्ठा करने का मतलब क्या है? इज्तिमाई तौर पर खाना होता। आज भी आप देखिए अरब के अंदर इसका रिवाज है, क्योंकि शुऊबुल ईमान की एक रिवायत है, अहब्बु ताम इलल्लाहि मा कसरत अलैहि अलअयदी, अल्लाह को वो खाना सबसे ज्यादा पसंद है जिस पर ज्यादा हाथ इकट्ठे हों। इसके दो मतलब उलमा ने बयान फरमाए, एक तो ये कि जब दावत करना है तो अपने ताकत के मुताबिक जितने लोगों को बुला सकता है उनको बुलाएं, लोग ज्यादा होंगे तो हाथ भी ज्यादा होंगे, और दूसरा ये कि बड़े बर्तन के अंदर बड़े थाल वगैरह में सब मिलकर खाएं, इसमें बरकत होगी। आज भी आप देखिए अरबों के अंदर इसका रिवाज है, ये हमारे अपने इलाके के अंदर प्लेटों का, चमचों का और अलग अलग खाने का रिवाज बढ़ गया, वरना जिन घरों में गुजरात के इलाके में अभी भी ये बात पाई जाती है वो माशाल्लाह 5-7 लोग एक ही बर्तन के अंदर खाते हैं, उसके जरिए से खाने में बरकत होती है और एक सुन्नत अदा होती है। फिर इसी तरह अगर कोई शख्स मकान बना रहा है तो एकाध कमरा मेहमान खाने के नाम पर मखसूस रखे ताकि आने वाले मेहमानों को वहां पर क़याम की सहूलत हो। फिर अपना खाना मुत्तकी लोगों को खिलाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के हैं अफजल ईमान ईमान बिल्लाह, यानी अल्लाह पर ईमान लाना, जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना, और हज मबरूर है। पूछा गया हज मबरूर क्या है? फरमाया खाना खिलाना और खुश कलामी करना, यानी अच्छे अंदाज में बात करना और मेहमान नवाजी करना। एक दूसरी रिवायत है अबू दाऊद शरीफ की, उसमें आपने फरमाया ला याकुल तआमक इल्ला तकी, यानी तुम्हारा खाना परहेजगार लोग ही खाएं, मुत्तकियों को खिलाएं। आज मुत्तकियों को बुलाने का रिवाज कम है, दोस्त अहबाब को, बल्कि मैयत वगैरह के भी जो खाने का रिवाज पड़ गया है उसमें भी लोग बाज़ाब्ता कहते हैं उनको बुलाओ जिन्होंने कंधा दिया था, कंधा उतारना है इसलिए, तो अदले का बदला हो गया वो। हालांकि मैयत को तो स्वाब उस वक्त पहुंचेगा जब गुरबा फुकरा मसाकिन खाएंगे। तो नेक लोगों को खाना खिलाने की तरगीब क्यों दी? इसलिए कि फिस्क फजूर वाले आवारा बदमाश किस्म के लोग खाएंगे और उस खाने से उनके जिस्म में जो एनर्जी और ताकत बनेगी वो उसको अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल करेंगे, और गोया ये एक तरह से उसका सबब बना। इसलिए हदीस में फरमाया कि तुम अपना खाना मुत्तकियों को खिलाओ, जब उनसे बदन के अंदर ताकत पैदा होगी नमाज रोजा एलाए कलिमतुल्लाह और दीन के लिए वो उसको इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह मेजबान की कुछ सुन्नतें हैं या आदाब कह लीजिए उसको, वो क्या है? जब मेहमान आए तो सिर्फ बस यूं ही उसको कैफ मत्तफक न खिलाए। बुखारी शरीफ की रिवायत है इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। हमारे उस्ताद मोहतरम हजरत मौलाना यूनुस साहब जौनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह वो फरमाया करते थे मैं एक एक अमल में दो दो तीन तीन नीयतें घुसेड़ देता हूँ। वाकई बड़ों की बड़ी बातें होती हैं। अल्लाह फरमाते अहले इस्तवी लदीन यालमून वल्लदीन ला यालमून, कि अहले इल्म और गैर अहले इल्म बराबर हो सकते हैं कि हरगिज नहीं। तो हम उसमें जब मेहमान आए तो कई नीयतें करें। पहला तो ये कि मेहमान नवाजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और मैं सुन्नत पर अमल करने के लिए अपने मेहमान का इकराम कर रहा हूं। देखिए एक सुन्नत जिंदा हो गई। नक्शे कदम नबी के हैं जन्नत के रास्ते, अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते।
सुन्नत पर अमल करने की नीयत करने से माशाल्लाह एक सुन्नत जिंदा हो गई। फिर ये नीयत करे कि मैं अल्लाह और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इताअत कर रहा हूँ, क्योंकि मेहमान के इकराम करने का हुक्म अल्लाह ने भी दिया है, जैसे कुरान की आयत शुरू में पढ़ी गई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दिया है। दो काम हो गए। फिर ये नीयत करे कि मैं मोमिन की इज्जत अफजाई कर रहा हूँ, मोमिन को इज्जत कर रहा हूँ, मोमिन के दिल खुश करने की नीयत करे, अपने भाई के दिल से गम और परेशानी को दूर करने की नीयत करें। छठी बात यह कि यह नीयत करें कि मोमिन भाई से मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि एक ईमान वाले का दूसरे ईमान वाले से मिलना एक मुस्तकिल इबादत है। और सातवीं नीयत ये करे कि इस काम के करने से मुझसे अल्लाह ताला राजी हो जाएंगे। देखिए एक अमल है लेकिन उसके अंदर सात सात नीयतें। फिर मेज़बानी के चंद आदाब मजीद हैं। मेज़बान को ये चाहिए कि मेहमान को जब खाना खिलाए तो उसके लुक्मे न गिने। बाज़ लोग लुक्मे गिनते हैं, लुक्मे गिनने का मतलब उसकी तरफ ऐसे मखसूस अंदाज से देखते हैं, कोई जेब जाता है बेचारा, तेरे शायद मैं ज़्यादा खा रहा हूँ, मेहमान मेज़बान मेरा घूर कर देख रहा है। नहीं, फिर इसी तरह जो मेहमान ज़्यादा देर ठहरे, जैसे रिश्तेदार या जिनसे मोहब्बत का ताल्लुक हो, जो इंसान के पास आकर तीन दिन से ज़्यादा ठहरते, एक हफ्ता, चार दिन, पाँच दिन वगैरह, तो ऐसे मौके पर अगर मेहमान को दूसरी जगह से दावत आती है तो आदाब में ये लिखा है कि जहाँ तक हो सके उसको टाल दे कि नहीं, आप मेरे मेहमान हैं, मेरे घर रहिए। अगर कोई इसरार करे तो और बात है। इसमें हिकमत ये लिखी है कि वो ये समझेगा कि यार मैं इसके ऊपर बोझ बन गया हूँ, जिसकी वजह से मुझको अब दूसरों के दरवाजे पर भेजा रहा है। फिर खाने को खैर का मजमा बनाने वाले आमाल। मशायख ने लिखा है कि जब खाने में चार चीज़ें जमा हो जावे तो समझो कि माशाल्लाह वो खाना खैर का मजमा बन गया। नंबर एक, इज़ा कान अव्वलुहु हलाला, यानी वो खाना हलाल हो, वरना खुदा ना खास्ता खुद हराम इस्तेमाल कर रहा है और दूसरे को भी खिलाया तो इसमें सवाब क्या मिलेगा। और हलाल हराम की तमीज़ आजकल बहुत कम लोग करते हैं, बस वो समझते हैं कि मेहनत से जो पैसा आया वो सब हलाल, हालांकि बहुत बारीक चीज़ है, इसका एहतियात करना चाहिए। क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बदन इंसानी को वो जुज जो माल हराम से पला हो उसको जलाने के लिए जहन्नम की आग ही काफ़ी, अस्तग़फिरुल्लाह। तो पहले हलाल, उसका एहतमाम करे। दूसरा है कि जब खाना शुरू करो तो उस पर अल्लाह का नाम लिया जाए। तीसरा है कि इज्तिमाई तौर पर खाने की कोशिश करे एक साथ, और जब खाने से फारिग हो तो उस पर अल्लाह जल्ल जलाल व मान वालों की हमद बयान की जाए। यानी मतलब है कि सुन्नत के मुताबिक अगर खाना खाएगा तो माशाल्लाह सारा खैर जमा हो गया, क्योंकि हुजूर हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने से पहले अल्लाह का नाम लेते, खाने के बाद भी अल्लाह ताला की हमद सना बयान करते। बाज़ ख़वातीन जब अपने घरों में खाना पकाती हैं तो अल्लाह का जिक्र करते हुए पकाती हैं माशाल्लाह, बाज़ सूरह यासीन पढ़ती हैं, बाज़ दुरूद शरीफ पढ़ती हैं, बाज़ इस्तग़फ़ार, बाज़ कुरान की आयतें। चुनांचे एक सहाबिया के बारे में लिखा है कि उन्होंने तन्नूर में अपनी रोटी लगवाई और फिर रोटियां पकाते रहे, जब उठकर फारिग हो गई तो कहने लगी, लो बहन मेरे रोटियां पकने तक माशाल्लाह तीन पारे मुकम्मल हो गए हैं। अब अंदाज़ा लगाइए ऐसे खाने में कितनी बरकत व इखलास होगा और खाने वालों पर कितने अनवारात बरसते होंगे जो जिक्रुल्लाह और कुरान की तिलावत के साथ पकाया गया हो। आजकल तो गफलत का ज़माना है, हर चीज़ में गफलत है, मस्जिद में हाजिर होकर लोग गफलत में होते हैं, जब खाना पकाते हुए इस्तेज़ार और हुजूरी वाली कैफियत नसीब होना ये बड़े मेहनत और मुजाहदे के बाद हासिल होता है। क्योंकि अभी दो रोज़ पहले मस्जिद में बाजिज ने ऐलान किया कि तस्बीह फातिमिया, तस्बीह फ़ुक़रा पढ़ रहे हैं, सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा। कुछ लोगों को देखा कि उनके होंठ बिल्कुल सिले हुए, खामोश और उंगलियाँ हिल रही हैं। इसी दरमियान में जमाई आई उनको, तो जमाई भी चालू है और 10-15 गिन लिया इसमें उन्होंने। क्या गिना, जमाई तो एक थी, अगर वो गिनते तो एक होती, और रहा जिक्र का मामला वो तो कर ही नहीं रहे थे। तो ये है गफलत। अगर हमारे घर के ख्वातीन की तरबियत हो जावे तो उनको मालूम होगा कि खाना पकाते हुए अगर अल्लाह तबारक तआला जिक्र किया जाए तो नूर आला नूर होता है। फिर मेहमान जब आया तो उसको इकराम के साथ बिठाए, उसके लिए बिस्तर का नज़्म करे, उसके लिए तकिया वगैरह पेश करे, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है।
आपके पास हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला ने मुलाकात के लिए आए, और ज़ाहिर बात वो तो सहाबी और आपके शागिर्द हैं, लेकिन जब आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको टेक लगाने के लिए तकिया इनायत फरमाया, किस पे टेक लगा कर बैठो, और फरमाया कि जो अपने मुसलमान भाई के इकराम के लिए तकिया देता है अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ फरमाएंगे, अमल छोटा है लेकिन सवाब ज़्यादा। एक सहाबी हजरत जरीर इब्न अब्दुल्ला बजरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु माशाल्लाह बड़े खूबसूरत थे, इनके बारे में उलमा ने लिखा है कि यूसुफ हादिल उम्मा, या गालिबन ये हदीस का जुमला है कि ये इस उम्मत के यूसुफ हैं, वो अपने चेहरे पर कपड़ा डालकर चलते थे, इतने हसीन और जमील थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उस वक्त बहुत सारे लोग मौजूद थे और जगह नहीं थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चादर मुबारक को उनकी तरफ फेंकी और फरमा कि इसको बिछा कर आप बैठ जाओ। अल्लाह अकबर, कौन सी चादर जिसके बारे में अब्दुल्ला इब्न उबई ने यह ख्वाहिश की थी कि अगर मुझको कफन के लिए हुजूर की चादर मिल जावे तो मेरी मगफरत का सामान होगा। तो वो भी तो सहाबी और रसूल थे, उन्होंने वो चादर ली, अपने हाथों पर उठाया, चेहरे पर रखा, उसको बोसा दिया और फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आपने जैसा मेरा इकराम फरमाया अल्लाह तबारक तआला उसी तरह आपका भी इकराम फरमाए, क्योंकि हदीस इज़ाताकुम करीमा कौमिन फअक्रिमू, जब तुम्हारे पास किसी कौम का मुअज़्ज़ज़ शख्स आए रिस्पेक्टेड और ऊंचे दर्जे का, तो उसका इकराम करो, चाहे वो किसी मजहब का हो, इकराम और चीज़ है। फिर इसी तरह मेज़बान को चाहिए कि अपने घर के बच्चों को या नौकरों को मेहमान के सामने न डांटे, वो समझेगा कि अरे तबीयत का चिड़चिड़ा है और मुझको भगाने के लिए एक्टिंग कर रहा है। एक लतीफ़ा हमने बचपन के अंदर पढ़ा था, लतीफ़े तो ऐसे होते हैं फालतू, लेकिन बचपन की कुछ बातें याद रहती हैं। अचानक याद आ गया कि एक मेहमान आया बेचारा और जाने का नाम ही नहीं लेता, हफ्ता 15 दिन हो गए। मियाँ बीवी ने प्लानिंग की कि अल्लाह का बंदा जाता नहीं, कुछ करो यार, हम क्या करना चाहिए। तो मियाँ बीवी ने मशवरा किया, शोहर ने कहा मैं तुझको मारने की एक्टिंग करता हूँ और तू जोर जोर से चिल्ला, मर गई, परेशान हो गई, अल्लाह बचाओ बचाओ ऐसा, तो मेहमान भाग जाएगा। चुनाचे प्लानिंग के मुताबिक शोहर ने मारने की एक्टिंग की और ये खूब चीख रही चिल्ला रही, वो समझ गया कि अब मेरी भी खैर नहीं, सूट के सूट आकर बाहर भाग गया दरवाजे के बाहर और छिप कर खड़ा हो गया। जैसे वो गया ये समझ गया कि अब शायद निकल गया। शोहर कहता है कैसा रहा मेरा प्लान, कैसी तरतीब रही मेरी, सारा कमाल मेरा है, अगर ये प्लान न बनाता मैं तुझको न मारता तो मेहमान नहीं भागता। बीवी ने कहा असल एक्टिंग मेरी थी, अगर मैं चीखती चिल्लाती न थी तो तुम्हारे मारने से क्या होता था, मैंने तो ऐसे चिल्लाया कि जिस वजह से घबराकर भाग गया, असल एक्टिंग मेरी थी। वो ये बाहर खिड़की के सुन रहा था सब, सूटकेस लेकर फौरन अंदर आया, कहा कि तुम दोनों की एक्टिंग नहीं थी, असल एक्टिंग मेरी है, मैं गया कहाँ था, बाहर ठहर कर तमाशा देख रहा था। तो ये नहीं चलेगा, मेहमान के सामने डांट डपट अगर होगी तो बेचारे के दिल पर बोझ होगा। इसी तरह अगर मेहमान को रुख्सत कर रहे हैं तो चंद कदम उसके साथ दरवाजे तक जाए। फिर मेहमान के आदाब में, जैसे मेज़बान के आदाब हैं, मेहमानों को भी आदाब सिखाए गए हैं, वो ये कि अगर कोई बंदा किसी के यहाँ मेहमान बनकर जाए तो मुलाकात के बाद फौरन बता दे कि अभी मुझे खाने की हाजत है, यानी हम लोग तकल्लुफ करते हैं, अगर ज़रूरत है तो बोल देना कि हाँ भाई मैं भूखा हूँ, पहले खाने की नज़्म करो। वो पूछता है खाना वगैरह है, खाकर आ गया था, और इधर तो पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। हदीस में फरमाया कि झूठ को और तकल्लुफ को जमा मत करो एक साथ, और ये कि मैं किसी वक्त खाना खाऊं, क्या खाऊंगा परहेज है, तकल्लुफ नहीं, बतला देना चाहिए ताकि मेज़बान को उसका इकराम करने के अंदर उस सिलसिले में कुछ सहूलत हो, और अगर न बताएगा तो बेचारे के लिए जहमत होगी। फिर इसी तरह दावत को कबूल करने की भी अहमियत है। इत्तबाए सुन्नत ये है कि सुन्नत की नीयत से दावत को कबूल कर लें। कुरान पाक में मैं अना मिनल मुतकल्लिफीन, मैं तकल्लुफ करने वालों में से नहीं हूं। हम लोग तकल्लुफ करते हैं, और अगर दावत दे तो दूसरा बंदा, दूसरा शख्स बिला वजह के इनकार न करे, भाई अल्लाह की नियामत का इनकार है, मगर देखें कि दावत देने वाला किस मकसद से दे रहा है, हुब फिल्लाह अल्लाह की मोहब्बत में दे रहा है या कोई और मकसद है, उसके कारोबार कैसे हैं, ये सारी चीज़ों को तहकीक करके अपने अपने तौर पर दिल में या उसके हालात का जायजा तो होता ही है, तो उस वक्त दावत को बिलावजह इनकार करना नहीं चाहिए।
मेहमान को चाहिए कि अपने खाने में नमक मिर्च के हिसाब और मिठास के बारे में भी इत्तला दे दे, आजकल शुगर का बीपी का दौर है, ताकि मेज़बान को मजीद तकलीफ न हो और वो इंतज़ाम करने में सहूलत कर सके, मेहमान लिहाज करने वाला हो। ये भी अदब बताया गया कि मेहमान तो खाना खा रहा है, लेकिन जिस दरवाजे से खादिम खाना लेकर आ रहा है उस दरवाजे को बार बार न देखे कि अब कौन सी डिश आ रही है, अब क्या ला रहा है, इससे नादीदापन नजर आएगा और मेजबान समझेगा कि अरे लालची किस्म का आदमी है। और अगर कोई चीज मांगने की नौबत आती है तो नमक और पानी के सिवा किसी चीज का मुतालबा नहीं कर सकता, पानी मांग सकता है अगर न मिले लाकर नहीं रखा, या नमक, बाकी चीजें फरमाइश कर करके मेजबान को तकलीफ देना यह हरगिज मुनासिब नहीं है। मेहमान के जिम्मे भी चार काम है। पहला काम यह कि जहां बिठाया जाए वहीं बैठे, ये नहीं कि उसके घर में ताक झांक कर रहा है, इधर जा रहा है उधर जा रहा है। दूसरा ये कि जो मिले वही खाए। तीसरा ये कि साहिब खाना की इजाजत के बगैर न जाए, वरना वो समझेंगे भाई क्या लेकर गया है, सीआईडी बनकर आया था क्या, क्या हुआ। और खाने के बाद मेजबान के लिए दुआ करे। चुनाचे मेहमान के पास, मेजबान के पास खाना खाने की दुआ सिखलाई गई कि अल्लाह जिसने मुझे खिलाया पिलाया आप भी उसको खिलाइए पिलाइए। मेहमान के खाने में जिन चीजों को और जिन मौकों को सिखलाया गया उन आदाब में भी लिखा है कि तीन मौके ऐसे हैं जहां पर रहमत का नुजूल होता है। ये हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, जो माशाल्लाह औलियाए कामिलीन में से, उनका मलफूज है, तीन मौके ऐसे हैं जहां पर अल्लाह तबारक ताला के रहमत का नुजूल होता है। एक वो कि जब सूफिया मिलकर खाना खाते हैं अहलुल्लाह, दूसरा जब मोहब्बत इलाही की मिलकर बातें करते हैं, और तीसरा जब मिलकर मुराकबा करते हैं। मानवीय एतबार से माशाल्लाह ये सारी बातें। हातिम असम रहमतुल्लाह अलैह जैसे शफीक बलखी के बहुत बड़े मुरीद हैं, वो फरमाते हैं कि पांच कामों में जल्दी कीजिए। लड़की के निकाह में आज होता है कि ऐसा मामला इज़ा वजद तलाक कुफुआ, हदीस में है कि जब उसके जोड़ का खाविंद मिल जाए, लड़का मिल जाए, फौरन शादी कर देना चाहिए। नहीं, खूब से खूब तर की तलाश में बच्चियां एजबार हो रही हैं और मसाइल पैदा हो रहे हैं। इससे पहले एक मौके पर खुलकर कहा गया था। एक तो दूसरा मुर्दे को दफन करने में कि बम्बई से अब्बा आ रहे हैं, क्या करेंगे वो आकर। घंटों मुर्दों को रखा जाता है, अल्लाह के नबी का हुक्म है कि फौरन, जैसे तीन कामों के बारे में हदीस में फरमाया ना, तो उसमें ये भी है, मुर्दे को दफन करने में ताखिर न करें, कर्ज अदा करने में, क्योंकि अगर मौत आ गई तो ये कर्जा लेकर मरेगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखरूज की बाज़ मरतबा नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ी है, गुनाह से तौबा करने में कि नहीं मैं 29वें शब में तौबा करूंगा या हज को जाने के बाद तौबा करूंगा, जमानत है उस वक्त तक जिंदगी की, अरे फौरन तौबा कर लेना चाहिए। हदीस में फरमाया कि बंदा मोमिन अगर कुछ गुनाह होता है तो ऐसा समझता है जैसे पहाड़ ही उसके ऊपर गिरने वाला है, जब तक तौबा करके उसको नहीं हटाता चैन नहीं आता। और मुनाफिक ऐसा समझता है जैसे मक्खी थी नाक के ऊपर बैठ गई और उसको हाथ के जरिए से उड़ा दिया। फिर मेहमान को खाना खिलाने में, इसमें भी ताखिर नहीं करनी चाहिए। अगर वो कहे कि मैं अभी फारिग होकर आया हूं, थोड़ी देर के बाद देखा जाएगा, तब तो कोई हर्ज नहीं। मेहमान नवाजी ऐसा वस्फ है कि हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत से पहले ही था। चुनाचे जब आप गारे हिरा से तशरीफ ले आए और फरमाया कि खदीजा मुझे तो जान का खतरा लग रहा है, डर लग रहा है, तो उस वक्त हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया था वह तकरी ज़ैफ, बहुत सारी सिफात गिनवाए, उसमें एक सिफत ये भी थी कि आप मेहमान नवाजी करते हैं फिर अल्लाह तबारक ताला आपको कैसे जाय करेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान नवाजी के सहाबा किराम के बड़े अजीब वाकयात हैं। शुरू में जो आयत पढ़ी गई है वो गालिबन हजरत तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आई है कि एक मरतबा एक मेहमान आया मस्जिद नबवी के अंदर, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई कौन है जो इनके मेहमान नवाजी करेगा। हजरत अबू तलहा खड़े हो गए, घर को जाने के बाद बीवी से पूछा कि बेगम कुछ खाने के लिए है, एक मेहमान लेकर आया हूं। बीवी ने कहा कि कुछ नहीं, कुछ रूखे सूखे टुकड़े थे जो बच्चों के लिए मैंने उठाकर रखे थे,
फरमाया कोई हर्ज नहीं, तुम बच्चों को बहला फुसला कर सुला दो। अल्लाह अकबर, बच्चों को थपकी देकर सुला दो। बुखारी शरीफ की रिवायत है ये, अल्ली ही व नवी ही के अल्फाज हैं कि बच्चों को बहला फुसला कर सुला दो। और मैं मेहमान को लेकर खाने के लिए बैठूंगा, जब हम खाना शुरू करें तो तुम चिराग को दुरुस्त करने के बहाने से बुझा देना। मैं अंधेरे में खाने की एक्टिंग करूंगा, हाथ और मुंह चलाऊंगा, मेहमान समझेगा कि मैं भी खा रहा हूं, हालांकि मैं हकीकतन खाऊंगा नहीं बल्कि मेरा मेहमान खाएगा और मैं उसके साथ बस हाथ मुंह चलाता रहूंगा। चुनाचे ये अमल किया उन्होंने। और जब सुबह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाजिर हुए तो जिब्रील अमीन ये आयत लेकर नाजिल हुए, वो इसरून अला अनफुसिहिम वलो कान बिहिम खसासा, वो इसरून अपने आप पर वो दूसरों को तरजीह देते हैं अगरचे खुद परेशान है कि आलम में क्यों न हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू तलहा, तुम्हारा यह अमल अल्लाह ताला को बहुत पसंद आया और जिब्रील अमीन ने आकर इस सिलसिले में ये बशारत और खुशखबरी तुमको सुनाई है। अल्लाह ताला हमें भी मकारिम अखलाक के इस खुल्क अजीम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए कि मेहमान आने के बाद हम भी उसका इकराम करें, हम यहाँ पर उसके इकराम करेंगे, मेहमान नवाजी करेंगे, इंशाअल्लाह हमारे अमल मकबूल होगा तो अल्लाह उसके बदले में हमारी जन्नत में मेहमान नवाजी फरमाएंगे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।